महाधमनी स्टेनोसिस आणि स्टेनोसिसला प्राणांतिक त्रास होणाऱ्या नांदेड येथील मूळ रहिवाशी असलेल्या बत्तीस वर्षीय श्री दत्तात्रय माजरवाड या रुग्णावर कार्डियाक सर्जन डॉक्टर सत्या श्रीधर काळे यांनी यशस्वीरित्या डबल वाल्व रिप्लेसमेंट सर्जरी पार पाडत रुग्णाला जीवनदान दिले आहे तो आता चांगले आणि उत्पादकपणे विना अडथळा काम करत असल्याची माहिती होटल चंद्रलोके तिल आयोजित पत्रकार परिषद देनेताली अपना काम कर रहा है तीन दो व्हीलर फोर व्हीलर सब कुछ चला रहा है सो so, अभी एसिट्राम की जरूरत है उनको तीन और चार एम ले रहा है वो आ, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है वी हैव डन एन ओपन आर्ट सर्जरी उसको पहले उसको सांस फूलता था वो अभी नहीं है तो बिल्कुल ठीक है यशोदा सोमाजी गुड़ा में हुआ है ये तीन से चार लाख खर्चा हुआ है बस उनके लिए जानकारी है उनको अगर सांस फूल रहा है तो छाती में दर्द हो रहा है तो पैल्पिटेशन दिल का धड़कन बढ़ रहा है उनको इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा टू डी करना पड़ेगा कोई एक वाल्व है खराब हो सकता है दो वाल्व खराब हो सकता है सो तो दोनों वाल्व के वजह से तीसरा वाल्व भी खराब हो सकता है वो रोमैटिक हार्ट डिजीज इज़ वेरी कॉमन इन इंडिया अभी कॉमन ही है इंडिया में तो अगर वो पकड़ के अगर वो इन्वेस्टिगेट करा के तो उसको ऑपरेशन भी कर सकते हैं ऑपरेशन करना बड़ी बात नहीं है वैल रिप्लेसमेंट इज़ नॉट ए बिग ऑप्शन इज़ नॉट ए डिफ़िकल्ट ऑपरेशन स्टैंडर्ड ऑपरेशन है तो हो जाता है तो वो वरने पर वो अच्छा होता है उसका सांस सांस भी कम होता है तो ब्लड फ्लो अच्छा रहता है उनका दिल का अंदर खून नहीं जमा रहता तो अच्छा फ्लो रहता उसको पलमरेडिमा वो सब नहीं रहता तो अच्छा लाइफ रहेगा वो खाली दवाई लेना पड़ेगा तो दो तरह के वैल्स होते हैं इसमें मैकेनिकल वैल्स और टिश्यू वैल्स रहते हैं मैकेनिकल वैल्स छोटी उम्र में डालते हैं टिश्यू वैल्स वो बड़ी उम्र में डालते हैं सिक्सटी के ऊपर में टिश्यू वैल डालते हैं टिश्यू वैल रहता है ऐसे कि वो कैसे कि नेचुरल वैल जैसा रहता उसमें एसिट्राम की ज़रूरत नहीं है तो टिश्यू वैल उस उम्र में डालते हैं इस उम्र में तो मैकेनिकल वैल में डालते हैं मजरवाड़ा है मी यशोदा हॉस्पिटल मे एडमिट हो तो आणि मला जवळपास चार ते चार लाख वीस हजारापर्यंत जवळपास खर्च आला ओपन हार्ट सर्जरी होती माझी आज मी एकदम ओके म्हणजे फाईन आहे मी सगळ्या गोष्टी करू शकतो आज मॅनेजर म्हणून आहे सी बँकेमध्ये एकदम ओके आहे काही प्रॉब्लेम नाही आहे मला